हे गाइस, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। एंड आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आप इंस्टाग्राम पर जाते हैं और इंस्टाग्राम ऐप को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको ऊपर काफ़ी सारी स्टोरीज़ देखने के लिए मिल जाती हैं। आपने जिनको फॉलो करके रखा हुआ है उनकी स्टोरीज़ आपको यहाँ पे दिखाई देगी। तो जब भी आप किसी भी स्टोरी पे क्लिक करते हैं तो उसमें जो भी म्यूज़िक या साउंड कोई भी लगा होता है वो आपको सुनाई नहीं देता है। या फिर आप जब भी किसी भी स्टोरी को अपलोड करते हैं तो उसमें जब भी आप म्यूज़िक ऐड करते हैं तो वो म्यूज़िक का साउंड या फिर वो म्यूज़िक सॉन्ग जो भी है वो सुनाई नहीं देता है। तो ये क्या प्रॉब्लम है और इस प्रॉब्लम को किस तरीके से फिक्स करेंगे, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो बिना टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे इंस्टाग्राम को कट करेंगे और एक छोटी सेटिंग्स है वो आपको करनी है। सबसे पहले मोबाइल की सेटिंग्स को ओपन करेंगे और मोबाइल की सेटिंग्स को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको करना क्या है, एप्लीकेशन एंड परमिशन या फिर इंस्टॉल ऐप्स का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। इस पर क्लिक कर देना है और ऐप मैनेजर पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको इंस्टाग्राम ढूंढ लेना है सबसे पहले। तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ आपको करना क्या है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे इंस्टाग्राम को ढूंढ लेना है। आपके डिवाइस के जितने भी एप्लीकेशन है वो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएंगे। तो इंस्टाग्राम को यहाँ पे ढूंढेंगे और इसे यहाँ पे फटाफट से फोर्स स्टॉप करेंगे और इंटरनल स्टोरेज पे क्लिक करके क्लियर डाटा कर देंगे। अब दूसरी बात आपको करना क्या है, सबसे पहले इतना कर देना है, फिर उसके बाद प्ले स्टोर में जाना है और इंस्टाग्राम को चेक करना है कि इंस्टाग्राम में कोई भी अपडेट तो नहीं आया है। दोस्तों, अगर आप इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को या फिर कोई भी अदर एप्लीकेशन होती है उसको अपडेट नहीं करेंगे तो उसके न्यू फीचर्स आपको नहीं मिलेंगे और आपको थोड़ी बहुत प्रॉब्लम भी आ सकती है। तो यहाँ पे मैं इंस्टाग्राम को सर्च करूँगा। तो इंस्टाग्राम को सर्च करने के बाद यहाँ पे आपको अपडेट का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, जैसा यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है। तो फटाफट से अपडेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इस ऐप को अपडेट कर लेना है। तो यहाँ पे आपको ऐप को अपडेट कर लेना है। तो ऐप अपडेट करने के बाद अब आपको करना क्या है, अब आपको यहाँ पे अपने मोबाइल को रिस्टार्ट कर देना है, या फिर आप चाहें तो नहीं भी कर सकते, लेकिन मैं बता रहा हूँ तो आप कर लीजिए। तो यहाँ पे आपको पावर बटन को थोड़ी देर के लिए प्रेस करके रखना है और यहाँ पे रीस्टार्ट या फिर रिबूट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, वो आपको कर लेना है। और अगर इसके बाद भी प्रॉब्लम फिक्स नहीं होती है तो आप इंस्टाग्राम को डिलीट करके दोबारा से इंस्टॉल करें और दोबारा से ID लॉगिन करें और आपकी ये प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगी। फिलहाल जो मैंने आपको बताया उतना करेंगे तो आपकी ये प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगी। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं ऐसी न्यू लेटेस्ट वीडियो के साथ।